बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला के फजल करम और शुक्र के साथ आज की रेसिपी करते हैं जी शुरू। आज की जो है वो रेसिपी बहुत ज़्यादा स्पेशल है। अगर आप इसको रेसिपी भी कह सकते हैं, एक नुस्खे के तौर पर भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आपको सर्दी लग रही है फिर भी आप ये कावा बनाकर ज़रूर पिए। अगर आपका गला ख़राब है या आपको खांसी है, अगर आपको नज़ला ज़ुकाम है, फिर भी आप ये रेसिपी बनाकर पिए तो उससे आपकी खांसी, नज़ला और ज़ुकाम वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो सर्दियों में भी ये बहुत ज़्यादा हमारे घरों में, हमारे गांव में जो है वो पिया जाता है। तो आइए देखते हैं कि ये कावा बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनाया जाता है। लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो घंटी के निशान को दबाकर ऑल का नोटिफिकेशन पर इनेबल करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर इसको लाजमी से वीडियो को शेयर भी करें। तो आइए ये रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आग जला लिया, उसके ऊपर रखेंगे हम पतीली। तो इसमें हम डालेंगे तकरीबन 3 से 3.5 कप पानी। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा ना बनाना चाहें तो ये आधा डाल रहा हूँ मैं। तो पानी थोड़ा सा गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा अदरक, 3 से 4 जवे लहसुन के, थोड़ी सी हल्दी यानी कि 1/4 टीस्पून। तो इसको हिलाएंगे और इसको पकाएंगे तकरीबन हम कोई 3 से 4 मिनट के लिए। ये देखिए कितना ज़बरदस्त कलर है। तो ये हमारे पास पत्ती, इसको आप लेमन वाला ये फ्लेवर है तो आप जो नॉर्मल पत्ती होती है घर में वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं 3 कप बना रहा हूँ तो इसके मैंने 3 छाछे जो है वो इसमें शामिल कर दिए हैं। आप नॉर्मल जो घर में होती है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे पास सौंफ की जो खुशबू होती है वो बहुत ही ज़बरदस्त होती है। तो वो डाल दिया हमने। हाफ कप के करीब हम डालेंगे इसमें चीनी और इन सभी चीज़ों को अच्छे से पकाएंगे। से 4 मिनट हमने कावे को पकाया है तो कावा हमारा बनकर बिल्कुल ही रेडी है। तो ये देखें कितना ही ज़बरदस्त कलर है और बहुत ही जायकेदार है। तो उम्मीद करते हैं कि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो घंटी के निशान को वो ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे हम लेटेस्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको आए सबसे पहले। तो फिर मिलेंगे किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक हमें दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।